नमस्कार मित्रों आज हम अपने चैनल देसी आयुर्वेदिक नुस्खे पर आपके लिए खर्राटे के लिए कुछ और अधिक घरेलू उपाय लेकर प्रस्तुत हुए हैं। मित्रों, जैसा कि हमने अपने पिछले वीडियो में आपको बतलाया था कि खर्राटे क्या होते हैं, क्यों होते हैं और इसके लक्षण क्या होते हैं और किन कारणों से ये होते हैं, इस विषय पर हमने चर्चा की थी। साथ ही हमने अपने एक वीडियो में आपको बतलाया था कि खर्राटों के इलाज में हम पुदीने का इस्तेमाल किस प्रकार करें। इसी क्रम में आगे जारी रखते हुए हम आपको आज कुछ अन्य प्रयोग भी खर्राटे से संबंधित बताने जा रहे हैं। परंतु मित्रों, इससे पूर्व कि हम अपने विषय को शुरू करें, आपसे निवेदन है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें यदि आपने नहीं किया है, साथ ही नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें, जिससे कि हमारे नए अपलोड होने वाले वीडियो आपको सर्वप्रथम प्राप्त हों। इसके साथ ही दोस्तों, यदि वीडियो में दी गई जानकारी आपको लाभदायक लगती है तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर करें। दोस्तों, मेरा आपसे अनुरोध है कि यदि आपको जानकारी पसंद ना भी आए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हमें जानकारी पसंद नहीं आती है या हमें पहले से उसका ज्ञान होता है, तो हम उसको व्यर्थ समझकर छोड़ देते हैं। मित्रों, आपसे अनुरोध है कि हो सकता है ये जानकारी किसी ऐसे व्यक्ति के लिए जिसको इसका ज्ञान ना हो, उसके लिए लाभदायक हो और वह इसका आसानी से प्रयोग कर सके और अपने जीवन को स्वस्थ कर सके। इसलिए आप हमारे इस वीडियो को शेयर जरूर करें। तो आइए मित्रों, अब बात करते हैं खर्राटों के इलाज में कुछ अन्य उपायों के बारे में। दोस्तों, खर्राटे की समस्या से निजात पाने के लिए 1 गिलास गुनगुने पानी में 3 चम्मच दालचीनी का पाउडर मिलाकर पिएं। आपको इसे लगातार कुछ दिन सेवन करना है। कुछ दिन सेवन करने पर आपको इसका फर्क अपने आप नजर आने लगेंगे। दोस्तों, इसके अलावा लहसुन नासिका मार्ग में बलगम के निर्माण और श्वसन प्रणाली की सूजन को कम करने में मदद करता है। अगर आप साइनस के कारण खर्राटे लेते हैं तो लहसुन आपको राहत प्रदान करेगा। लहसुन में घाव को भरने का गुण होता है। लहसुन ब्लॉकेज को साफ करने के साथ ही श्वसन तंत्र को भी बेहतर बनाने में मदद करता है। अच्छी और चैन की नींद के लिए लहसुन का इस्तेमाल बहुत फायदेमंद है। 1 या 2 लहसुन की कली को पानी के साथ लें। इस उपाय को सोने से पहले करने से आप खर्राटों से राहत पा सकते हैं, साथ ही चैन की नींद ले सकते हैं। दोस्तों, हल्दी में एंटीसेप्टिक और एंटीबायोटिक गुण होते हैं। इसके इस्तेमाल से नाक साफ हो जाता है, इससे सांस लेना आसान हो जाता है। रोज रात को सोने से पहले दूध में हल्दी पकाकर पीने से फायदा होगा। दोस्तों, ऑलिव ऑयल एक बहुत ही कारगर घरेलू उपाय है। इसमें भरपूर मात्रा में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होता है। यह श्वसन तंत्र की प्रक्रिया को सुचारू बनाए रखने में बहुत फायदेमंद होता है। यह दर्द को कम करने में मदद करता है। एक छोटी चम्मच ऑलिव ऑयल में समान मात्रा में शहद मिलाकर सोने से पहले नियमित रूप से लें। गले के कंपन को कम करने और खर्राटों को रोकने के लिए इस उपाय का प्रयोग करें। दोस्तों, इलायची सर्दी खांसी की दवा के रूप में काम करती है। यह श्वसन तंत्र खोलने का काम करती है। इससे सांस लेने की प्रक्रिया आसान होती है। रात को सोने से पहले इलायची के कुछ दानों को गुनगुने पानी के साथ मिलाकर पिएं। इससे समस्या से राहत मिलती है। सोने से कम 30 मिनट पहले इस उपाय को करें। दोस्तों, दूध कई बीमारियों के लिए फायदेमंद है। रात को सोने से पहले कम से कम 1 कप दूध अवश्य पिएं। इससे खर्राटे आने बंद हो जाते हैं। दोस्तों,
एक गिलास गर्म पानी में 2 चम्मच शहद मिलाकर सोने से आधा घंटा पहले पिएं। शहद में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो गले और नाक में सूजन होने से रोकते हैं। इससे सांस लेने में आसानी रहती है। दोस्तों, नाक बंद होने से खर्राटों की समस्या होने लगती है। इसका सबसे अच्छा समाधान स्टीम थेरेपी है। इससे बंद नाक खुल जाती है और खर्राटों से राहत मिलती है। मित्रों, हमारे इस चैनल पर आपको दी गई जानकारी यदि लाभदायक महसूस हो तो हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें व शेयर करें। धन्यवाद।